That's a bone. That's a bone. Where there is a bone, there's a dog. Bulao, ne style mein, Anupam. Come in, darling. Yeah. There you go. I heard you. We ordered like that. Oh, wow. This is going to be fun. So cute. What a view. She's your best friend. Papa calling you, Papa calling you. Oh. Are you a shark? Are you joining the sharks today? If you don't accept my deal. We have a new shark. Oh, nice. Wow. So sharks, this is Gabru. Just got him to say hi to you. Say hi, Gabru. Hi, Gabru. Hi, Gabru. Hi, Gabru. Hey, Gabru. How are you? Okay, you met everybody? Now let's go. Let's go. So, hi sharks, my name is Priyam and I'm from Paws India. I belong to Bombay. Having a pet is like having a baby, a child, who is not going to listen to you and only going to do your mind. So, research says that in every 4th or 5th house, a pet can be. This population and need, we started Paws India. Paws India is an e-commerce pet product development company which focuses on innovation, advanced healthcare and product development. We also help flourish other pet startups. Paws India is a company that works for pets and towards pets. We are looking forward to seek 50 lakh investment on 4% equity for my company, Paws India. Well, hello, Priyam. Welcome to Shark Tank. Thank you, sir. Tell me, how did you start your business? Why did you start? My co-founder, actually, he's unwell, so he's not with us. Sorry to hear. My co-founder is actually my real brother. अच्छा। He and me, हम लोग हमेशा से we've been crazy animal lovers. जब से हम काफी छोटे थे, we always wanted a pet, but mummy हमेशा मना कर देती थी. So I was like, तुमको संभाल रही हूँ वो बस है. I am not going to get you a pet. We all come from pharmaceutical business backgrounds. अरे वाह, यहाँ बैठी है pharma. One company. I am a fan, ma'am. My dad's company's name is Pramo Life Science. We are manufacturers and exporters in the African market. So the co-founder was in the pharmaceutical business for a very long time because that is already going well. So उन्होंने अपना channel switch करके he started this. I joined on and I came on board. I was working with JP Morgan in the finance department of investment banking before this. And yeah, तो आप दोनों अब ये full time कर रहे हैं? जी बिल्कुल. कितने products हैं website पे? ये website पे है approximately 250 to 350 products. एक marketplace है pets के लिए? हम सिर्फ एक marketplace नहीं हैं. We also develop our own products. We have our own branding. जैसे ही हम थोड़े grow किए, दूसरी छोटी companies they came on board. Over the period of time, a considerable amount of revenue दूसरे companies से आने लगा. So then we realized कितना आपका खुद का है और कितना बाकी brands का है और कितना total है? 90-10% मैम. 90% हमारा खुद का है. 10% would be other brands. उसका तो margin भी कम होगा. तो क्यों time waste कर रहे हो आप अपना ये सारा? These are small pet startups, मैम, जो afford नहीं कर सकते एक complete website बनाना और marketing करना लाख रुपए की हर महीने. It's just about providing customers the variety. आप जब अंदर आए थे तो ये product का कोई demo चल रहा था यहाँ पे, तो क्या वो कोई unique product है? जी सर, तो ये product का हमारे पास exclusive distribution right है for the Indian market. ये world's first smart toy है for pets. So basically जो product यहाँ पे movement कर रहा था, backstage कोई उसको operate कर रहा था via Bluetooth. This is for urban pet parents. They don't have enough time to stay with them. वो normally एक interactive mode set करके ये toy को अपने pet के पास छोड़ देते हैं. आपके जो products हैं that make up 90% of sales. Yeah. कितने हैं for healthcare versus general products? Tell us more about the products. हम देख सकते हैं products. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. So when I say 90% हमारे brand का sale है, I could say healthcare उसमें से 25% ही है, because right now lot of our products are still in prototype stage. Apart from that, the rest of the revenue that the company generates is from the accessories, the tech toys, the edible items that we have, the food items for dogs that we have. Okay, okay. और revenue कितना था last month? 20 lakhs. 20 lakh sales था कि net revenue था? Sales था. तो उसके बाद net revenue कितना आता है? 16.5, 16.75, something like that. Okay, okay. तो आपने तो बड़ी हाई वैल्यूएशन मांगी है 12.5 करोड़. मैम वो एक मंथ का रेवेन्यू है. सो फार वी हैव टच 1.2 CR. लास्ट ईयर पूरे साल का भी 1.2 CR था. दिस ईयर वी आर टारगेटिंग 3 करोड़. प्रियम जी मैम, इंडिया में आपका आप किसको अपना कंपटीशन कंसिडर करते हैं? कंसिडर हेड्स ऑफ टेल्स. ओके, देखिए हर बिजनेस में एक रूल होता है.
80% ऑफ द बिजनेस कम्स फ्रॉम 20% ऑफ द प्रोडक्ट्स. बिल्कुल. तो वो कौन से दो तीन प्रोडक्ट है जरा बता के दिखा देंगे मैं? सर ये जो आप यहाँ देख रहे हैं बोन, इसके अंदर 8 SKUs है ये पर्टिकुलर ब्रांड के, जिसका हमारे पास एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन कॉन्ट्रैक्ट है. पर ये तो आपका नहीं है. नहीं, दिस इज आवर सेकंड हाईएस्ट इन रेवेन्यू. ये वाला प्रोडक्ट जो आपके पास है, दिस इज अ सेल्फ प्ले डॉग टॉय, वन ऑफ अ काइंड, फर्स्ट इन इंडिया, फर्स्ट इन द होल वर्ल्ड. यस दैट्स राइट. सो ये हमारा हाईएस्ट सेलिंग प्रोडक्ट है. इसको जरा समझ सकते हैं, देख सकते हैं? कैन यू डेमो इट? शुड, या डेफिनेटली. तो ये एक मोटर ऑपरेटेड बॉल है जिसके अंदर मोशन सेंसर लगा हुआ है. सो दिस इज अ बार्किंग साउंड दैट कम्स. ये बॉल ये कवर के अंदर जाता है, जब डॉग इससे खेलता है, इसको बाइट करता है, इसको उठा के पटकता है, इसका मोशन सेंसर एक्टिव हो जाता है. सो दिस इज बेसिकली इंडियाज फर्स्ट सेल्फ प्ले टॉय दैट इज डिजाइन एंड मेड इन इंडिया. बिल्लियां भी खेलती हैं इससे? बिल्लियां डर जाए. नहीं, बिल्लियां एक्चुअली सर उनका रिएक्शन ऐसा होता है कि वो मारने दौड़ती है. I've seen that. बहुत अच्छे, very interesting toy. So Priyam, मेरा डिसीजन बन चुका है, क्योंकि मेरे पास पेट्स नहीं है, ये इंडस्ट्री की मुझे ज्यादा जानकारी नहीं है, इतना मैं इसे एक्साइट नहीं होती हूँ. आई वुड लाइक टू बी आउट. I was actually looking forward to you a lot also because we are looking forward to get into the pharma space. लेकिन आपकी जो रेंज है वो प्योर प्ले हेल्थ केयर नहीं है. तो वी आर गेटिंग इनटू ओटीसी आल्सो. ओके. तो प्रियम मैं आपको बताना चाहूंगी, मैं एक्चुअली अभी ऑफर करने वाली थी 50 लाख for 10%, पर ये आपने फार्मा का जो चालू किया है ना, वो मुझे लगता है वो बहुत बड़ा डिस्ट्रैक्शन है. मतलब ये मुझे लगा आप एक डॉग्स के लिए एक B2C ब्रांड बना रही हैं जिसको ऑनलाइन शॉप करते हैं. हमारा मॉडल B2B भी है और B2C भी है. बहुत सारे मॉडल चाहिए ही नहीं इतने छोटे में. 2 करोड़ की कंपनी में आप 4 मॉडल करोगे तो फिर कोई मतलब ही नहीं है, कोई भी बिजनेस नहीं बना पाओगे आप. रिटेलर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स जब हमारे पास सामने से आए हैं कि आप वो दुनिया में लोग सब कुछ मांगते हैं, मैं मुझे आज पेन चाहिए, मैं पेन मांगूंगी, आप पेन बनाने लगोगे. देखो आप कंपीट कर रहे हो हेड्स अप फॉर टेल से. आप जो बोल रहे हो आपका स्ट्रेंथ है कि आप ये 4 चीजें और कर रहे हो मार्केट प्लेस, वो मैं आपको बोल रही हूँ वो आपका वीकनेस है, क्योंकि हेड्स अप फॉर टेल लगा हुआ है डॉग्स के ओनर्स एंड कैट्स के ओनर्स को एक फन ब्रांड बेचने के चक्कर में, और आप उनको 50-60 चीजें वेट्स को भी बेच रहे हो फार्मा. तो मतलब आई एम सॉरी मैं इससे बाहर होना चाहती हूँ. मेरे हिसाब से जहाँ पे भी आप कुछ यूनिक बना पाए प्रोडक्ट्स, जैसे आपने कहा आपके 2-3 प्रोडक्ट्स हैं जो कि बहुत डिमांड में हैं, आपको उन्हीं प्रोडक्ट्स पे फोकस करना चाहिए. और ये एक्सक्लूसिविटी वगैरह अच्छी चीज है, पर ये भी बाद में करी जा सकती है. मतलब आपका ये गोल होना चाहिए ये एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट क्या आप इंडिया में अफोर्डेबली बना के दे सकते हैं. वी आर ट्राइंग वेरी हार्ड टू ट्राई टू मेक एनी काइंड ऑफ मोटर बेस्ड प्रोडक्ट इन इंडिया, बट आपके पास तो सब रिसोर्सेज हैं, आपको वहीं तो दिमाग. मुश्किल काम में ही सक्सेस है. तो पीयूष आप डिसीजन बता रहे हैं? मैं बाहर हूँ, पर अनुपम और गजल हैं अभी. मेरी प्रॉब्लम ये है कि मैं ऑलरेडी एक सिमिलर ब्रांड में इन्वेस्टेड हूँ. तो वहाँ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ जाता है. आई अंडरस्टैंड. तो उस वजह से मैं आउट हूँ. यार सब आउट हो गए. yes, तो अभी आपकी और मेरी वार्तालाप चलेगी. बोलिए. है ना? बिल्कुल. आपके भाई जो है मेन फाउंडर, आपने कहा वो पहले से कर रहे हैं, तो उनकी एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है? He has done BCom and after that he's been working in the pharmaceutical industry for about 5 years now. Pharmaceutical company में थे, कितना कितने कितना बड़ा बिजनेस संभालते थे? 50 to 100 crore सर. क्या लगा कि इसको सर वो बिजनेस पूरा का पूरा ऑटोमेट हो चुका है. अच्छा. मतलब अगर उसमें उस बिजनेस में सिर्फ अगर स्टाफ ही काम करेगा तो वो वैसे ही चलते रहेगा. यू नो कुछ नया. He's 27. I'm 25. अच्छा. तो अभी हम क्या करें, सिर्फ 2 घंटे के लिए ऑफिस जाके वापस आ जाएं. हाँ, नहीं, बात. वाह, वेरी इंप्रेसिव. चलिए मैं आपको एक ऑफर देता हूँ, बट इट इज कंडीशनल. फर्स्ट आई वॉन्ट मीट योर ब्रदर एंड द सेकेंड इज इसका स्ट्रेटजी थोड़ा सोच के हमको बदलना पड़ेगा. आप 10 चीज करोगी तो कभी बिजनेस प्लेटफॉर्म प्रोडक्ट ब्रांड कुछ नहीं बनने वाला है. हम यहाँ वहाँ भागते रह जाएंगे. तो क्या आप सुनती हो बातें? आप फ्लेक्सिबल हो? बिल्कुल सर. ऐसा एग्जांपल दे. देखो कोई नहीं कहता मैं इनफ्लेक्सिबल हूं, तो कोई ऐसा एग्जांपल दो मुझे. एग्जांपल की तो बात ही नहीं है, मैं आपको एक लाइन में बता देती हूं. आई लव यू. गुड ऑफ. आई लव हर. ओह माय गॉड. आई एम वर्किंग इन दिस इंडस्ट्री फॉर अ व्हाइल. आपने कोई चीज बोली
I will definitely consider it. मैं अपना research करूँगी. अगर वो मेरे को 1% भी sense लगी, तो I will go for it. अच्छा, एक काम करो, अपने आप को एक line में describe करो. सर मुझे पैरा लगेगा. चलो आप पैरा ले लो. In couple of adjectives, I'm very very ambitious, very driven, very hardworking. These are three things you will never ever find a complaint. Ambition की परिभाषा बताओ मुझे. मैंने अपने dad को देखा है. मेरे डैड कुछ साल पहले तक मैम की फोटो दिखा के मेरे को बोल रहे थे ये देखो 5000 करोड़ की कंपनी. या आई नो यू सिंस अ वेरी लॉन्ग टाइम. ओह रियली? दैट इज एंबिशन फॉर मी. आई वांट टू बी द बिगेस्ट पेट केयर कंपनी दैट इंडिया हैज. यू कम फ्रॉम अ वेरी वेल टू डू फैमिली. व्हाई वोंट यू पुट अनदर 1 crore और 2 crores खुद का पैसा डाल के और आप बनाइए कंपनी. बिकॉज सर माई डैड सेज कि पैसे दे रहा हूँ तो वापस भी करना. वो ना ऐसा इन्वेस्टर है जो मेरे बाजू वाली केबिन में है. He knocks every time. मेरे 1 lakh rupees कहाँ गए? कोई बात ऐसी तो छुपी नहीं है ना. बिकॉज आई एम ट्राइंग टू इन्वेस्टिगेट कि अगर इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी लग रही है, एम्बिशन भी है, जोश है, जुनून है, जिद है आप में, तो आप अपना पैसा लगा के क्यों नहीं बनाएगी? क्यों ये स्टेज पे इक्विटी देना चाहते हैं? Financially, my dad is building a factory, so his funds are all taken up there. He's a businessman. अगर वो 1 lakh rupees देंगे तो मेरे से तुरंत पैसे वापस भी मांगते हैं, वरना नहीं देंगे. Okay, I'll make you an offer. I'll give you 50 lakhs for 15% of your company. और ये non-negotiable है क्योंकि चारों shark out हैं. That's like you're talking like a shark. आप काउंटर कर दीजिए. नहीं सर, काउंटर नहीं है. आई अंडरस्टैंड योर वैल्यू ऑफ कमिंग ऑन बोर्ड, सो मैं काउंटर नहीं करूंगी. आई जस्ट वांट यू टू आंसर दिस वन थिंग. इफ यू हैव एनी पीओस, विल यू बी एबल टू फंड दैट इवेंचुअली? डिपेंड्स कितना पीओस. पीओ तो सर इतनी बड़ी कंपनी नहीं है कि 1-2 crore का होगा. 20 lakh, 30 lakh, 25 lakh. हां वो तो कर ही देंगे, लेकिन उस पे ऑब्वियसली इंटरेस्ट लगेगा. कितना परसेंट? स्टैंडर्ड 12%. क्या लग रहा है? Let's do it. Alright. Thank you so much. Forward to it. I'm excited. Lovely meeting. I think you are a very fierce woman. I think मुझे बहुत अच्छा लगा. I think all answers. You were fantastic. I've become your fan. No, I have. आप बाहर 2 minute जाके आपके भाई को फोन नहीं लगाया? मैम वी हैड अ बफर कि इतना दे सकते हैं. ये असली शार्क है भाई. She had come with a range. I'm so excited to work with you. I'm looking forward to it. You are fantastic. I am looking forward. Thank you, guys. Thank you. Good entrepreneur. Wonderful woman. Yeah, very nice. Loved her. Hi Sharks. Hello. ये है हमारा दिल. अरे हेलो दिल. जब खुश होता है तो उछलने लगता है. I like it. जब ये रूठ जाता है तो ये बैठ जाता है. जब ये आइसक्रीम देखता है तो ये जिद्दी बन जाता है. और जब किसी लड़की को देखता है तो मचलने लग जाता है. यहाँ तो 3 लड़कियां हैं और मचलना चाहिए. और जब किसी को रूठा हुआ देखता है तो इमोशनल हो जाता है. पर आखिरकार है तो ये दिल ना, और दिल के पास दिमाग नहीं होता. और ऐसे में एक छोटी सी चूक इसके लिए और हमारे लिए आखिरी चूक बन सकती है, क्योंकि ये जो महसूस करता है वो बयान नहीं कर पाता. स्मार्ट, वेरी क्यूट. मैं रजत जैन. मैं नितिन चंदोला. मैं सौरभ बडोला. मैं सबित रावत. हम हिमालय की गोद उत्तराखंड देहरादून से आए हैं. वी आर सनफॉक्स टेक्नोलॉजी. भारत में हर साल 20 लाख लोग हार्ट अटैक की वजह से मरते हैं. 4 में से 1 मौत आज भी हार्ट अटैक की वजह से हो रही है, जिसका मेन कारण सही समय पे सही जगह पे आपका मेडिकल डिवाइसेस ना होना है. दिल की समस्या के लिए बेसिक टेस्ट होता है ECG, जो कि आज से 100 साल पहले इन्वेंट हुआ था, जो कि आज भी आम आदमी की पहुंच से बहुत दूर है. सही समय पर ECG ना मिल पाने की वजह से हम लाखों जाने गंवा देते हैं.
तो सोचिए शाक, अगर सही समय पर हम ईसीजी उपलब्ध कर पाए और इजीली उपलब्ध कर पाए तो कितनी जाने हम बचा पाए। और एग्जैक्टली यही काम हमारा डिवाइस स्पंदन करता है। बहुत ही छोटा है स्पंदन, एक पॉकेट साइज ईसीजी डिवाइस है जिसका इस्तेमाल कोई भी कर सकता है कहीं भी बिना किसी डॉक्टर की सहायता के अपने स्मार्टफोन पे अपना ईसीजी कर सकता है। Amazing. ये छोटा सा दिखने वाला डिवाइस 99.7% की एक्यूरेसी प्रोवाइड करता है और ये घर पर आराम से इस्तेमाल किया जा सकता है जैसे हम घर पे बीपी शुगर की मशीन इस्तेमाल करते हैं। शाक, हम लोगों ने स्पंदन का यूज करके कोविड के टाइम में बहुत लोगों की तो हेल्प की ही है, साथ ही साथ मेरे लिए बड़ा स्पेशल है क्योंकि मैंने अपने पापा की मदद की है अर्ली डायग्नोसिस करने में हार्ट एबनॉर्मलिटी को। शाक, हम लोग एक ग्लोबल मिशन पे हैं जिसमें हम लोग चाहते हैं कि आने वाले समय में इस दुनिया में एक भी मौत प्रिवेंटेबल एंड अनडायग्नोस्ड हार्ट अटैक की वजह से ना हो। शाक, हम 1 करोड़ रुपए रेज करने के लिए आए हैं 2% ऑफ द कंपनी और हम चाहते हैं कि आप इस नोवेल कॉज में हमारा हिस्सा बने। टीम सनफॉक्स, बहुत ही अमेजिंग प्रेजेंटेशन थी, शुक्रिया। अब आप प्लीज डेमो दिखाइए। तो बेसिकली अभी हम सबसे पहले डिवाइस को कनेक्ट कर रहे हैं अपने स्मार्टफोन से। ये आपसे परमिशन लेगा, आपको बस 2 बार ओके करना होता है। तो ये आपका डिवाइस कनेक्ट हो चुका है, ग्रीन इज द सिग्नल। तो ये सारे टेस्ट आप ले सकते हैं। लीड 2 इज फॉर अरिथमिया, स्पेसिफिकली फॉर अरिथमिया। 7 लीड इज फॉर चेस्ट लीड और 12 लीड जो आप बोलते हैं डायग्नोसिस पर्पज से, जब डॉक्टर को आपको रिपोर्ट शेयर करनी है तो इट्स अ प्रॉपर 12 लीड ईसीजी। तो ये आपका पोजीशन है, अभी हम लीड 2 ईसीजी टेस्ट ले रहे हैं। जैसे जैसे कलर कोडिंग के अकॉर्डिंग आप अपने चेस्ट पर इसे लगा सकते हैं। ओनली 3 चेस्ट लीड आर रिक्वायर्ड। ठीक है, ये तो आसान है। यस, रेड वाला राइट पे है, ग्रीन वाला लेफ्ट पे है, येलो वाला लोअर लिम्ब में। आफ्टर दैट आप बस स्टार्ट टेस्ट पे क्लिक करके 10 सेकंड के लिए आपका ईसीजी यहाँ पे रिकॉर्ड होगा। सो दिस इज हाउ योर ईसीजी इज रिकॉर्ड। तो ये आपका ग्राफ आ गया। Your heart rate is fantastic. Yes. तो green safe है। Yes. Yellow borderline है। Okay. Red is no abnormal. अगर red पे आए तो आपको पता है कि कुछ ना कुछ abnormality है। You have to go to doctor या फिर further test लेना पड़ेगा। आपका heart rate 108 है। हाँ। आप nervous हैं? I'm a bit excited about this. Excited है। मुझे थोड़ा सा ये जानना था कि इससे पहले आप क्या करते थे, कब शुरू किया आपने ये? इंडिया में 6 लाख से ज़्यादा गांव हैं और मोर देन 87% गांव में इंटरनेट का पेनिट्रेशन है अभी, पर हेल्थ सर्विसेज अभी भी हर जगह नहीं पहुंची है। मैं खुद एक गांव में पला बढ़ा हूँ, मैंने अपनी पूरी लाइफ देखा है कि लोग हेल्थ सर्विसेज ना होने की वजह से अल्टीमेटली मर ही जाता है, क्योंकि जब तक वो एक फैसिलिटी तक पहुँचते हैं तो वो बहुत लेट हो चुका होता है, उस केस में डॉक्टर्स भी मदद नहीं कर पाते। और इसीलिए हम लोगों ने सोचा कि लेट्स स्टार्ट समथिंग जिसमें कि हम एक्चुअली मेडिकल डिवाइसेस को बना पाए, सस्ते में सही टाइम पे लोगों को पहुंचा पाए। तो इसीलिए हम लोगों ने 2016 में सनफॉक्स शुरुआत की। जब हम लोगों ने कंपनी शुरू की, जब स्टार्टअप करना कूल नहीं था, दूसरा रिसोर्सेज, हम लोग डीप टेक्नोलॉजी में काम कर रहे हैं और रिसोर्सेज हमारे पास अवेलेबल ही नहीं है, तो हम लोगों को रिसोर्सेज भी बनाने थे और यू नो प्रोडक्ट भी बनाना था। बट जैसे जैसे हम लोगों ने ग्रो करना शुरू किया, फ्रॉम दिस रेजिस्टेंस टिल लास्ट, जब हम लोगों को प्राइम मिनिस्टर ने अप्रिशिएट किया, तो उसके बाद मेरे फादर थे कि ठीक है, अगर घर भी बेचना पड़ा तो मैं घर बेच दूंगा, बट जो तुम करना चाहते हो करो। हम लोगों का विजन यही है कि इस देश में, इस दुनिया में एक भी मौत मेडिकल इक्विपमेंट की कमी से नहीं होनी चाहिए। सबसे पहले तो आई फाइंड दिस टू गुड टू बी ट्रू, क्योंकि इसमें रिसर्च आज से नहीं, बहुत सालों से चल रहा है। बिल्कुल, ये बात तो सही है। और दुनिया के टॉप एआई साइंटिस्ट, टॉप मेडिकल फील्ड बिजनेस पीपल आर ट्राइंग टू इन्वेंट समथिंग लाइक दैट। तो ऐसा क्या तोड़ निकाल लिया आपने कि और कोई दुनिया में नहीं कर पाया है? अटेम्प्ट ऐसा नहीं है कि आज से पहले नहीं हुए। अगर ईसीजी मशीन्स की मैं बात करूं, पोर्टेबल सेगमेंट है, आपको 10, 15, 20 मशीनें मिल जाएंगी। हम लोगों ने इसमें ऐसा कुछ भी नहीं लगाया जो इसको कॉम्प्लिकेट करता हो। हम लोगों का सिंपल फंडा है, जिसकी जरूरत नहीं है हटा दो, वो आपको कॉस्ट भी नहीं करेगा, कॉम्प्लेक्सिटी भी नहीं करेगा और अनवांटेड कोई प्रॉब्लम क्रिएट भी नहीं करेगा। अगर मैं डिवाइस की बात करता हूँ,
कोई बैटरी तक नहीं लगी है, कोई रेडिएशन नहीं है किसी भी तरह का, किसी तरह का नॉइज नहीं आता है, इवन देयर इज नॉट अ सिंगल बटन। तो आइडिया यही था कि जैसे आप घर पे थर्मोमीटर यूज करते हैं, भले ही आपको डिजीनेस फील हो रही है, आपको लगता है फीवर है या नहीं, बट आप सबसे पहले क्या करते हैं, थर्मोमीटर उठाते हैं, लगा के देखते हैं बुखार तो नहीं है, क्योंकि आपके पास वो एक्सेसिबिलिटी है। मुझे आप ही बताइए, 99.7% जो आप एक्यूरेसी कह रहे हैं, क्या कोई और डिवाइस ग्लोबली है जो इतनी एक्यूरेसी अचीव कर रहा है? मोस्टली नहीं। इस 12 लीड की अगर मैं बात करता हूँ, तो एक्यूरेसी हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं, पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जो गोल्ड स्टैंडर्ड मशीन्स हैं, जो मोस्ट ट्रस्टेड मशीन जिनको हम लोग एज ए गोल्ड स्टैंडर्ड ट्रीट करते हैं, हम लोगों ने 10,000 पेशेंट्स को उस मशीन के साथ और हमारी मशीन के साथ सेम टाइम पे कंपेयर किया, सेम टेस्ट को, एंड देन उसके बेसिस पे उस डिजिटल डेटा को कंपेयर करके हम लोगों ने ये बताया कि हमारा डिवाइस का जो डेटा है वो कितना क्लोज है उस डेटा के। डिवाइसेस देख सकते हैं क्या प्लीज? यस प्लीज। मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूँ, अभी मेरे फादर को कोविड हुआ था, काफी सीरियस कोविड हुआ था, उनका ECG चेक करना पड़ता था हमें रेगुलरली, और बाहर भी नहीं जाना जाते थे, तो मैंने इंटरनेट पे बहुत सर्च किया कि मुझे पोर्टेबल ECG चाहिए एट एनी कॉस्ट। मैंने कुछ भी इंटरनेट पे सर्च किया, मुझे कहीं कोई ऐड नहीं दिखा, मेरे को खाली US में एक स्टार्टअप दिखी जो इस पे काम कर रही है सब्सक्रिप्शन मॉडल पे। मैंने उनके फाउंडर्स को भी लिखा लिंक्डइन पे, तो उन्होंने कहा भी वो डिवाइस इंडिया में नहीं दे रहे, मुझे कहीं स्पंदन दिखा नहीं इंटरनेट पे, नहीं तो मैं तो ये खरीद लेता डिवाइस। स्पंदन अमेज़न पे भी अवेलेबल है, ई फार्मेसीज की अगर बात करें 1MG पे अवेलेबल है, हमारी अपनी वेबसाइट पे भी अवेलेबल है। इनफैक्ट हमारी जितनी सेल्स ड्राइव होती है हमारी अपनी वेबसाइट के थ्रू मोस्टली ड्राइव होती है। मुझे एक बहुत ही पर्सनल एपिसोड याद आया, एंड इट्स डिफिकल्ट फॉर मी टू स्पीक एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम, क्योंकि बहुत इमोशनल है। कुछ साल पहले मैंने अपने मामा जी, वन ऑफ माई मामूज, आई लॉस्ट हिम इसी वजह से कि हार्ट रेट जो है ज़्यादा था, हार्ट बीट नॉर्मल नहीं थी, एंड जबकि वो मेरे को लगता है 15 मिनट में हॉस्पिटल पहुंच गए, बट एग्जैक्टली यही लाइन डॉक्टर्स ने बोली कि थोड़ा सा जल्दी आ जाते तो शायद हम उनको बचा पाते। तो आई मीन इट्स जस्ट वेरी क्लोज, जब आपके किसी अपने बहुत करीबी यू नो फैमिली मेम्बर के साथ ऐसा होता है। तो थैंक यू फॉर शेयरिंग दैट गज़ल, आई एम श्योर इट वॉज एन ईजी फॉर यू, एंड दैट जस्ट शोज के ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है इस कंट्री में। सो आई थिंक फर्स्टली वी शुड ऑल कॉन्ग्रेचुलेट देम। या सेल्स क्या है? सेल्स हम लोगों ने कोविड फर्स्ट वेव के जस्ट पहले जनवरी में इसको इंट्रोड्यूस किया था, और 12-13 मंथ ऑपरेट करने के बाद हम लोगों ने 1.2 करोड़ का रेवेन्यू क्लॉक किया है। हमारा जो ऑनलाइन सेल्स हम लोग जो करते हैं उससे लगभग 5 लाख का तो फिक्स अप्रोक्सीमेट रेवेन्यू आता है। और ये कॉस्ट क्या है आपके एक डिवाइस का, GP को क्या कॉस्ट पड़ता है? हम लोग अभी 8,000 रुपये का वन टाइम कॉस्ट करते हैं, उसके बाद कोई रिकरिंग उसमें GP के लिए नहीं होता है। दो हमारे पास अदर मॉडल्स भी हैं, जैसे कि मैं इंटीग्रेशंस की बात करता हूँ, उसमें हम लोग डिवाइसेस फ्री लगाते हैं, पेपर यूज चार्ज करते हैं। तो आप पेपर यूज कितना चार्ज करते हैं? सो पेपर यूज बेसिकली डिपेंड करता है वॉल्यूम के ऊपर। सो इट कैन बी एज लो एज 2 रुपीज पर ECG, कैन बी एज हाई एज 20 रुपीज पर ECG। ये बिजनेस जहाँ तक मैं समझता हूँ, मेडिकल बिजनेस किस हिसाब से चलता है? डॉक्टर्स रेकमेंड करते हैं ECG। ECG क्या कॉस्ट पे होता है हॉस्पिटल? 300 रुपए एवरेज पर टेस्ट। तो अगर आप ये कमीशन स्ट्रक्चर खत्म कर दोगे तो आप तो इंसेंटिव ले जा रहे हो डॉक्टर्स का टू वर्क विद दिस डिवाइस, क्योंकि आज डॉक्टर्स एंड हॉस्पिटल्स मेक मनी बाय डूइंग मोर एंड मोर टेस्ट्स। आप अगर एक ऐसा डिवाइस दे दोगे जिससे वो पैसे नहीं बने, तो आप वो इंसेंटिव और बिहेवियर चेंज कैसे करेंगे? सर इस केस में एक चीज क्या है कि हम लोग एक्चुअली डॉक्टर्स के पास फुटफॉल बढ़ा रहे हैं। Exactly. क्योंकि जैसे कि आप ब्लड ग्लूकोमीटर्स का केस ले सकते हैं बेंचमार्किंग के लिए, जो डायबिटीज पेशेंट की जिनकी हम लोग आज बात कर रहे हैं, डायग्नोस जितने हो रहे हैं पहले आज के कंपेयर में बहुत कम होते थे। आज ब्लड ग्लूकोज होने की वजह से क्या है कि हर कोई ब्लड ग्लूकोज चेक कर ले रहा है, और चेक करने के बाद पेशेंट खुद तो दवाई नहीं खाता है ना, अल्टीमेटली जाते किसके पास है? डॉक्टर के पास। अगर पेशेंट को एक्सेसिबिलिटी है
तो जाएंगे तो वो प्रिस्क्रिप्शन लेने के लिए डॉक्टर के ही पास. Understood. आप में किसी ने इन्वेस्टमेंट या कोई ग्रांट दिया हुआ है? Yes. What is हम लोगों ने DST से ग्रांट लिया है कोविड इनोवेशन के लिए. किससे? DST डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. हम लोगों को बायरेक से सपोर्ट मिला है. बायरेक करेक्ट. कितना मिला इन दोनों से? 50 लाख के आसपास. और इक्विटी लिया है उन्होंने कि इट्स जस्ट अ प्योर ग्रांट? इट्स अ प्योर ग्रांट. हम लोगों ने प्राइवेट इन्वेस्टमेंट भी रेज किया है लगभग 3.5 करोड़ के आसपास. क्या वैल्यूएशन पे? हम लोगों का जो वैल्यूएशन था लास्ट पोस्ट मनी 18.5 करोड़. आपकी शेयर होल्डिंग क्या है और CEO कौन है? मैं फाउंडर और CEO हूँ. हम लोग दो प्रमोटर्स हैं. मेरे दूसरे प्रमोटर यहाँ पे नहीं है तो अभी करंट होल्डिंग में मैं 36% होल्ड करता हूँ. दूसरे प्रमोटर 34. उनका रोल क्या है? ही इज CFO. मेरी टेक टीम एंड बिजनेस टीम 10% पूल है टीम के पास एंड रेस्ट ऑफ द कंपनी गोज टू द इन्वेस्टर्स. आपने दुनिया बदलने वाला आविष्कार किया है तो पिछले 2 साल से जब आपको इसका तोड़ मिल गया, आपकी सोल्यूशन एग्जिस्टिंग सोल्यूशन से बराबर हो गई, व्हाई हैवंट पीपल जंप्ड ऑन दिस? इंडिया में इतनी लिक्विडिटी कभी नहीं रही. ये तो 2 साल हम लोगों ने स्पेंड किया है. रेगुलेटरी हम लोगों को करना था, डिजाइन फॉर मैन्युफैक्चरिंग करना था, मैन्युफैक्चरेबल डिजाइन रेडी करना था. टेक्नोलॉजी बनाना एक जगह है, उसके बाद उसको बेचने लायक बनाना, बनाने लायक अपनी कैपेबिलिटीज बिल्ड करना, वो हम लोगों को काम करना है. हम लोग एक देहरादून जैसी जगह पर बैठे हैं जहाँ पे हम लोग अपना इकोसिस्टम भी बिल्ड करते हैं, ये भी बिल्ड करते हैं और उसके बाद दुनिया को जाके दिखाते हैं कि दिस इज व्हाट वी हैव बिल्ड. और उसको करते ही हम लोगों ने इसी साल के अंदर जो मैं बात कर रहा हूँ एंजल भी इसी साल किया, ये जो राउंड की मैं बात कर रहा हूँ ये भी इसी साल किया एंड हम चाहते हैं कि शाख भी हम इसी साल करें. अभी हम मिलके आपको 5वां एक ऑफर देने वाले हैं. उससे पहले अनुपम आप इन है? इन है. मुझे आप एक चीज बताइए कि आप शार्क टैंक में क्या लेने आए हैं पैसे के अलावा? पैसे के अलावा डेफिनेटली ये 3 करोड़ ले लिया, 1 करोड़ से और क्या हो जाएगा? वी हैव ऑल द बिग नेम्स हियर फॉर D2C. फॉर फार्मास्यूटिकल्स वी हैव क्वीन ऑफ फार्मास्यूटिकल्स हियर. क्वीन ऑफ फार्मा वी हैव हियर एंड देन एक्सेस जिन लोगों को हमें बेचना है उन लोगों की एक्सेस ऑलरेडी आपके पास है. हम आपको सारे मिलके एक ऑफर दे रहे हैं. ये बहुत कम होता है शार्क टैंक में और हम बहुत ज्यादा इक्विटी भी नहीं लेना चाहते बिकॉज आपने राउंड रेज किया है. तो आपने 1 करोड़ मांगा था 2% के लिए, आपने अभी एक ऑलरेडी कैपिटल राउंड रेज किया है. अगर हम उसके हिसाब से कैलकुलेट करें और बाकी सारे शार्क्स का टाइम इंक्लूड करें तो लगभग 6% आता है. ठीक है, तो हम आपको ऑफर दे रहे हैं 1 करोड़ फर्स्ट 6% ऑल 5 शार्क्स इंक्लूडेड, जो कि मेरे हिसाब से बहुत अच्छा ऑफर है. डिवाइड हो जाएगा सब में इक्वल अमाउंट 20-20 लाख 5 शार्क्स में और 6% को भी हम लोग डिवाइड कर लेंगे 1.2% ईच. आप अगर आपस में डिस्कस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं प्लीज. अपने पार्टनर को फोन करना चाहते हैं तो ऑफर जो है नॉन नेगोशिएबल डिस्कस करने के लिए है टू बी ऑनेस्ट. हम लोग डिस्कस करना चाहते हैं. हां जी प्लीज प्लीज जाइए. थैंक यू. अगर ये टेक्नोलॉजी ड्यूल इंटेलिजेंस में पास हो गया, डू यू रियलाइज द नंबर ऑफ डिवाइसेस वी कैन सेल जस्ट थ्रू MQ? इट विल बी मैसिव. वेलकम बैक. इतनी मायूसी, खुश है कि दुखी है? समझ में नहीं आ रहा. खुश है. थैंक यू सो मच फॉर द ऑफर. बट हम लोगों को एक इसमें कंसर्न है कि जो हमारे प्रीवियस राउंड के इन्वेस्टर्स हैं, अगर हम लोग इस ऑफर के साथ जाते हैं तो उनकी वैल्यूएशन को हम लोग डिसऑनर कर रहे हैं. उनको हम हैंडल कर लेंगे, आप भूल जाओ. आप 1-2 करोड़ के लिए हमें रिजेक्ट करोगे तो आप इतना सोच क्या रहे? इट्स अ फैबुलस डील. 10% देना था. अनुपम तो इतना गुस्सा हुए हम पे जब आप बाहर गए कि 6 क्यों दिया. चलिए बताइए. तो डील पक्की. चेक बना ले, चेक. मेरा तो रेडी है. अरे वाह. Yeah.
बात बताऊं मैं आप लोगों को, मैं इनको 1 करोड़ रुपए 5%, 4%, 3% कहीं पे भी देने के लिए रेडी था। ओहो। हेलो शार्क्स, मेरा नाम चेतन है। मैं महत्वा। मैं प्रियांक। और मेरा नाम उमेश है। हम सब को-फाउंडर्स हैं एल्पिनो हेल्थ फूड्स सूरत गुजरात से। एल्पिनो जो हेल्थी फूड प्रोडक्ट्स को लोगों तक पहुंचाने के लिए जाना जाता है, और इतना ज्यादा कि पिछले 3 साल में हमने 35 करोड़ से भी ज्यादा रेवेन्यू जनरेट किया है। और ये सब हुआ है सिर्फ इसकी वजह से। मेरी वजह से? नहीं नहीं, इस पीनट की वजह से। जी साहब, आपके बगल में रखा हुआ है। अपना सस्ता टिकाऊ पीनट, मूंगफली, सिंग दाना कौन नहीं जानता है यार। आज इंडिया में छोटे से लेकर बड़े तक हर कोई ने पीनट टेस्ट किया, और ये इंडिया का फेवरेट हेल्दी स्नैक्स है। इसमें से हमें हेल्दी प्रोटीन और हेल्दी फैट्स मिलता है। शाक्स, जब हम कॉलेज में साथ स्टडी कर रहे थे तब ड्यूरिंग द लेक्चर हम पीनट्स खाया करते थे, एंड तभी आया पीनट बटर का आइडिया जिसने हमारी जिंदगी बदल दी। एंड वी आल्सो फाउंड कि जो भी पीनट बटर इंडिया में मैन्युफैक्चर हो रहा था उसका 95% से भी ज्यादा एक्सपोर्ट हो रहा था। हमने वहाँ पे अपॉर्चुनिटी देखी एंड हमने लॉन्च किया मेड इन इंडिया का वेरी ओन पीनट बटर ब्रांड एल्पिनो। हमने और भी हेल्थी प्रोडक्ट्स लॉन्च किए, जैसे कि म्यूसली, एप्पल सिडर विनेगर, ग्रीन टी और इंडिया का पहला पीनट बटर पाउडर। जी शाक, आज इंडिया में 15 से भी ज्यादा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हम अवेलेबल है, और ऑफलाइन में 3000 से भी ज्यादा रिटेल स्टोर्स पर हमारी अवेलेबिलिटी है। एल्पिनो जो हेल्थ एंड टेस्ट का सिनोनिम है, उसे स्टार्ट करने के पीछे हमारा ये एम था कि हम इंडिया के हेल्थ फूड सेगमेंट को रिवोल्यूशनाइज करें। शाक्स, बैक इन 2016 हमने 6 लोगों से स्टार्ट किया था, और आज 60+ प्रोफेशनल्स की टीम है। शाक्स, आज हम यहाँ पे आए 1.5 सीआर रेज करने के लिए अगेंस्ट 2% इक्विटी इन अवर कंपनी। तो क्या आप तैयार है बेटर हेल्थ एंड बेटर टेस्ट के साथ इंडिया को और भी बेटर बनाने के लिए? थैंक यू। तो पहले टेस्ट कर ले। ऑफ कोर्स यस। ये मूंगफली बड़ी मीठी है यार। बहुत फ्रेश है, बहुत क्रिस्प है। ये रो पीनट मतलब डायरेक्ट खेत से ही आया। कहाँ से? अपने जूनागढ़ से, गुजरात से। हमारे पास 4 फ्लेवर है, चॉकलेट, नेचुरल, क्लासिक और एक कोकोनट। वेरी टेस्टी, बहुत सरस छे। थैंक यू सो मच। अच्छा मुझे एक बात बताइए, ये जो आपका नेचुरल पीनट बटर है, मैं ऑलमोस्ट बहुत रेगुलरली ब्रेकफास्ट में पीनट बटर सैंडविच खाती हूँ, बट मुझे ये थोड़ा कम मीठा लगा कंपेयर टू जो मैं खाती हूँ। अनस्वीटन आप कंज्यूम कर रहे हैं? अनस्वीटन ही। वो डिपेंड्स करता है पीनट्स की क्वालिटी पर। सो रो पीनट्स का ही टेस्ट आना चाहिए, वो मीठा अगर होगा तो उसमें शायद सोल्ट होगा। उसमें ना पीनट के चंक्स आते हैं मुंह पे, इसमें वो नहीं होते। हाँ जी, सो आई थिंक दैट्स द डिफरेंस। चंकी। सो पीनट बटर में हमारे पास भी 2 वेरिएंट्स है, क्रंची और स्मूथ, सारे फ्लेवर्स में। अच्छा, थोड़ा सा अपने बारे में बताइए, आपका बैकग्राउंड। 4 मस्केटियर्स। एक्चुअली हम 6 को-फाउंडर्स की टीम है, लेकिन 2 अभी ऑफिस संभाल रहे हैं। सो हम साथ में ही कॉलेज स्टडी कर रहे थे, एंड कॉलेज खत्म होने के बाद ही हम बिजनेस लुकआउट कर रहे थे, तभी हमारे माइंड में पीनट बटर आया। जो भी हमारे टारगेट सेगमेंट है वो आइदर हु आर गोइंग टू जिम या वो फिट रहने के लिए पीनट बटर कंज्यूम करते, बाकी जनरल हाउस होल्ड को तो उतना पता नहीं था पीनट बटर के बारे में। देन वी फाउंड आउट कि उसको रॉ पीनट्स देते जो उसमें कोई भी एडिटिव्स ना हो, एंड हमने मैन्युफैक्चरर को बोला कि आप हमें नेचुरल पीनट बटर बना के दो। एंड हमने मार्केट में रखते ही जैसे बूम स्टार्ट हो गया, एंड एवरीबॉडी स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट कि ये एल्पिनो का पीनट बटर 100% पीनट से बना है, उसमें कोई भी अदर इंग्रेडिएंट्स नहीं है। आपने बताया 35 करोड़ इन 3 इयर्स, लेकिन लास्ट ईयर का सेल्स कितना था? लास्ट ईयर का 15 करोड़ था। और ये साल आपको क्या लगता है कितना? ये साल अभी 13 पे खड़े, तो आपका एग्जिट होगा अराउंड 22 का एग्जिट होगा। एग्जिट और जीसी और नेट प्रॉफिट? ग्रोस मार्जिन 38% है और नेट प्रॉफिट अभी नहीं है। मतलब ब्रेक इवन है कि लॉस है? थोड़ा बहुत लॉस है। सो फॉर द ग्रॉस प्रोस्पेक्ट, जो भी हम अर्न कर रहे हैं वो हम मार्केट में एज अ मार्केटिंग स्पेंड कर रहे हैं। आपका ये 1 kg का पैक कितने पे आप बेचते हैं और कितना लगता है प्रोडक्ट बनाने में आपको? ये 1 kg का अपना 449 से 500 तक की MRP है। और आपको क्या कॉस्ट पड़ता है ये बनाने का? उसका 30%
अपना सीओजी है एमआरपी पे। तो आपका ग्रॉस मार्जिन इतना कम क्यों है 38%? दैट्स अ गुड क्वेश्चन। नहीं वो नेट अपना जो नेट रेवेन्यू है वो उसमें से ग्रॉस मार्जिन 38%। अच्छा तो आप डिस्काउंट भी देते होंगे ज्यादा? हां डीलर डिस्ट्रीब्यूटर सुपर स्टॉक इस अपना नेटवर्क है उसमें डिस्काउंट। ऑनलाइन का ग्रॉस मार्जिन कितना? ऑनलाइन का 38%। आप फाइनेंस देखते हैं? हां। सीईओ कौन है कंपनी का? वी ऑल आर द इक्वल पार्टनर्स। हम हर एक डिपार्टमेंट को इंडिविजुअली और साथ में मिलकर करते हैं। सीईओ नहीं है कंपनी का? नो। तो फाइनली जब झगड़ा होता है कि ये 2 लाख कहाँ डालने हैं तो कैसे डिसाइड करते हो? तो म्यूचुअली सभी बार हो जाता है। ऐसा तो कभी लाइफ में नहीं होता कि म्यूचुअल है। अगर इंटेलिजेंट लोग को एक रूम में रख दो तो कभी एक डिसीजन पे अग्री नहीं कर सकते। बिना सीईओ के कंपनी कैसे चलेगी? भाई मैं बताऊं क्यों लड़ाई नहीं होती आप? क्योंकि आपके पैसे नहीं बन रहे। जिस दिन आप 100 करोड़ का मुनाफा बनाना शुरू करोगे ना, बिना सीईओ की कंपनी नहीं चल सकती। खाली लड़ाई करोगे आपस में, आज मुनाफा है नहीं तो लड़ोगे किस विषय में? पर अगर कल को सीईओ बनाना होगा तो किसको बनाएंगे? आई थिंक मे बी चेतन और मी और आई थिंक वन और टू पीपल्स। ये तो आपने अपने आप को कैसे सीईओ बना लिया? देयर कैन बी अ म्यूचुअली डिसाइड। अच्छा ऐसे करते हैं, एवरीबॉडी हु सेज चेतन इज द सीईओ पुट योर हैंड्स अप। चलेगा चेतन मन में आपसे। एंड व्हाट इज योर नेम? उमेश। एवरीबॉडी हु थिंक्स उमेश शुड बी सीईओ पुट योर हैंड्स अप। चलो चेतन बन गए सीईओ, हो गया। Amazon आपकी प्राइमरी प्लेटफॉर्म है ऑनलाइन के लिए? Amazon, Flipkart। ओके एंड Amazon में आपके कितने रिव्यूज हैं? मोर देन 15,000 एक ही प्रोडक्ट में, सिंगल प्रोडक्ट में। आई थिंक अपना बेस्ट सेलर है नेचुरल क्रंची। और आपका बेस्ट सेलर प्रोडक्ट कौन सा है? नेचुरल वन, अनस्वीटेड। राइट। रेटिंग क्या है? रेटिंग है Amazon 4.3 to 4.5। तो इंडिया में और कोई पीनट बटर नहीं बनाता है क्या? ऑफ कोर्स पीनट बटर है सर, कॉम्पिटिशन में पीनट बटर है। नंबर वन कौन है? पिंटोला और माय फिटनेस। एक मिनट, हमारे पास आपके लिए एक ऑफर है। ओके। आपको इस ऑफर में 2 शार्क्स मिलेंगे। ओके। मैं और विनीता। तो हमारा ऑफर ये है 1.5 करोड़ फॉर 10%। लेकिन आप जल्दी डिसाइड कर लीजिए क्योंकि हम ज्यादा वेट करेंगे नहीं। इन्होंने आपका बिजनेस पूरा समझा है या नहीं मैं नहीं जानता, पर हमारे को भी और समझना है। हाँ, मुझे भी और समझना है। अगर आप समझाना चाहते हैं तो हम बद्दी खबर से हमने हम अभी बाहर नहीं। अनस्वीटेंड पीनट बटर को शुगर की बहुत जरूरत है। जो लोग दूसरे शाक को ही नहीं बात करने देते वो आपको क्या काम करने देंगे? दे आर रियल शार्क्स। मैं पहले कुछ बोल देती हूँ। जैसे आपने अभी नाम लिया कि माई फिटनेस आपका कॉम्पिटिशन है, उसमें मैंने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया हुआ है, तो yes. सिर्फ उस रीजन से आई एम आउट। देखो ऑलरेडी एक आउट चली गई, आप जल्दी डिसाइड कर लो, हम भी आउट हो सकते हैं। देखो मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ कि अभी मैं और अनुपम बाहर नहीं है, पर हमारे सवाल हैं। yes, sir. बिना सवाल का जवाब के हम इन्वेस्ट करेंगे नहीं। ठीक है, अगले 5 साल में गोल क्या है? अगले 5 साल में 500 करोड़ अचीव करेगी डेफिनेटली। हमारा फ्यूचर पर्सपेक्टिव हम D2 से, बिकॉज आई थिंक हम बाय स्पेंडिंग 1 लाख हमने 12 लाख का एक दिन में सेल किया था। Amazon पे अगर मैं सर्च करूंगा पीनट बटर तो बाकी कंपटीशन के प्रोडक्ट आते हैं बटर। Alpino Amazon में top 3 में फॉल करता है, इवन इन Flipkart top 3 में फॉल करता है। आप ऑफर दे रहे हैं कि नहीं? आपसे बेहतर दूंगा मैं, बेहतर। ये डील इंटरेस्टिंग होती जा रही है। आपने एक USP कर लिया है पीनट बटर में, ऑल नेचुरल बोल के, हेल्दी बोल के। ये प्रोडक्ट मुझे और हेल्दी वगैरह नहीं लग रहा है और काफी कंपेटिटिव स्पेस में है। यहाँ पे आपने लिखा है हेल्दी वगैरह, लेकिन इसके पीछे अगर मैं देखता हूँ तो बहुत शुगर एडेड है इसमें। तो आप क्यों ये सब मोल्ड ले रहे हैं? व्हाई डोंट यू बिकम अ स्पेशलिटी बटर्स कंपनी? I disagree with Anupam. I, as an investor, will not make you a butter company. Right. आपकी strength है wellness. आपको उसमें एक range लानी है. Right, right. तो हम जैसे कि अनुपम चाह रहे हैं आपका business vision या passion change नहीं करेंगे. मेरा तो यही expectation होगा कि it has to become big, बड़ा होना चाहिए. Right, right. अगर ये आप करना चाहते हैं तो मैं आपके साथ हूँ। oh, और मेरे को ये करना आता है। सर, सबसे ज्यादा चांस भी हमारे पास ही है। चश्मा कहाँ से पहना आपने? लेंस कार्ट का। बड़ी ऑफर आने वाली है। इनके ब्रदर के पास 4 फ्रेंचाइजीज है लेंस कार्ट की। पीयूष जीत लिया आपको।
अच्छा ऑफर दीजिए पीयूष, तेरे को अकेला करना है कि साथ में करना है? मैं तो साथ में भी कर लूंगा। 9% सेम, ये भी आपका हक है। 9% में मैं और अनुपम रेडी। मैं और विनीता ये 9 दे रहे हैं, हम 8.5 देंगे। मैं आपको फिर भी एक बार क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि आपको ना आगे काम करना है। मेरा एक्सपर्टीज जो है ना वो नंबर 1 लार्ज बिजनेसेस। मैंने जब चश्मे का बिजनेस शुरू किया था ना तो लोग कहते थे 40 करोड़ का बनेगा। आज हमारा इस साल का जो है 2400 करोड़ रेवेन्यू होने वाला है चश्मे का। ठीक है, और ये कोई एक साल दो साल के लिए नहीं हूँ मैं, मैं 10 साल के लिए आऊंगा। आपका कोविड आए जो आए उसका कोई मेरे को इशू नहीं है, एंड जो पैसा भी मैं लगाना चाहूंगा, एंड आई थिंक अनुपम के साथ मुझे ओवरऑल हम अलाइंड ही रहते हैं इन चीजों में, हम कोर पे लगाएंगे कोर। आपको क्या स्ट्रेंथ्स चाहिए उसके बेसिस पे आपको आई थिंक डिसाइड करना चाहिए, और आप आपस में डिस्कस भी कर सकते हैं। अरे और आप सोचिए, इसकी माँ भावनगर की है और मेरे तो माँ बाप दोनों गुजराती हैं। हमारा बेस्ट बिगेस्ट एंड बेस्ट सेलिंग स्टोर सूरत में है, और हमारा प्रोडक्ट भी गुजरात से। पीयूष जी एंड अनुपम जी, आई थिंक कैन यू कम डाउन टू 2.5? नहीं, आपने ये काउंटर सिर्फ इन दोनों को किया बिकॉज आपने आप डिस्कस कीजिए आपस में। गिव अस अ 1 मिनट। श्योर श्योर, थैंक यू। चारों को करना है 2-2%। चलो कर देते हैं 2-2%। इंटरेस्टिंग। 6 वो पहले हैं, 4 हमारे के पास हैं। लेट्स डू दैट। आई थिंक इट्स अ गुड डील। एक नया आपको थोड़ा और कंफ्यूज कर देते हैं। आप 6 हो, हमको क्रिकेट टीम बनानी है तो हम 4 आ जाते हैं, 4 मिलके 8% ही लेंगे। आप डिसाइड कीजिए, ये फाइनल ऑफर है, आपको 4 शार्क्स मिल रहे हैं, ईच ऑफ अस गेट्स 2%, अदरवाइज मजा नहीं आएगा। अगर हमारा कोई सब्सटैंशियल स्टेक नहीं होगा तो हम इतनी मेहनत क्यों करेंगे? So actually, 1.5 CR के अगेंस्ट हम 3% देंगे। अरे है क्या, हम बोल रहे 8 के नीचे नहीं जाएंगे। Can I take a time? Important decision है, please लीजिए। Non-negotiable, don't come back with 3.5%. हाँ, please, non-negotiable. मैं खुद आके बाहर छोड़ के जाऊंगा। पहला valuation consider. स्पीकर ऊपर रख दिया ना, पहले valuation. क्या लगता है करेंगे? डाउट है। करेंगे करेंगे करेंगे। तो 1.5 के आस्किंग अकॉर्डिंगली हम 4 शार्क को लेंगे, एंड वी कैन ओनली डाइल्यूट 5%, नॉट मोर देन दैट। Sharks, I think this is the best because हमें आपकी एक्सपर्टीज तो चाहिए, बट रिगार्डिंग्स टू प्रोडक्ट कैटेगरी काफ़ी ज़्यादा स्कोप है, आज 1% से भी कम लोग इसको जानते हैं, और हमने काफ़ी बड़ा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क ऑलरेडी सेटअप किया है सर। देखो, 3 चीज़ लगेगी आपको अगर आपको बड़ा धंधा बनाना है। 1 है पैसा। यस। लेकिन पैसे की गाड़ी आपसे आगे और किसकी निकलेगी? करेक्ट। तो पैसे के साथ में ज़रूरत पड़ेगी स्ट्रैटेजी की। राइट। और तीसरी चीज़ है मेहनत की और कनेक्शंस की और नेटवर्क की। That third thing and second thing we can bring, and first thing obviously हम connections बनाएंगे ताकि आपका fundraise हो जाए। अभी आप 2-3% के लिए यहाँ से हमें ना करके जाओगे तो I think you will be making a very wrong decision। एक सिंपल सी बात बताता हूँ मैं, आपके जो कॉम्पिटिटिव कंपनी है कल को वो 50 करोड़ रुपए रेज करती है और हम आपको हेल्प कर देते हैं सीधा 250-300 करोड़ रुपए रेज करने में। राइट। तो आपको ये 2-3% तो बैंकर कमीशन हो जाता है। एब्सोल्युटली। ठीक है ना? आपको या एक्सेप्ट करना है और आपको नंबर 1 बिजनेस बनाना है तो यू विल हैव टू स्पेंड ऑन क्वालिटी। ऑफ कोर्स, दैट्स अ वेरी जेनरोसिटी आप के ऑफर से। थैंक यू सो मच, बट वी कैन नॉट एक्सेप्ट द ऑफर। चलो कोई बात नहीं यार, आपको गुड लक, ऑल द बेस्ट। थैंक यू सो मच, रियली अप्रिशिएट एवरीबॉडी। थैंक यू। थैंक यू। थैंक यू।